नमस्कार फ्रेंड्स, मो स्वप्ना आपण मानक स्वागत करुच्ची ओडिया हेल्थ केयर को। फ्रेंड्स, आपण माने जानिचंती एबी सीजन चेंज होउची। जेतेबेले सीजन चेंज हुए सेतेबेले हमर नाक आउ तंटीर हालत पूरा खराब हो जाए। मु आपण मानक एबे एमती गोटे काढ़ा बनैबा सिखेबी जहाँकि आपण मानक ठंडा खास कफ को मात्र 2 दिन रे ठीक कर देबो। आ प्लीज आपण माने थरडे एहाकू निश्चय ट्राई करिवे। एही काढ़ा चमत्कारिता गुण रे भरपूर, इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करिबारे भी नंबर 1 काम करे। चलंतु काढ़ा बनैबा सिखिबा। आगो को बढ़िया पूर्व जदि आपण माने मो चैनल नुआ आसी प्लीज चैनल टी को सब्सक्राइब कर दियंतु आउ साइड रे थिबा घंटी टी को बजै दियंतु, जहाँ फल रे मो जहाँ नुआ वीडियो अपलोड करबी आपणको पाखे प्रथमे पहुँची जिवो। फ्रेंड्स, मु यहाँ 2 वर्ष है पीऊँगी। जितेबले मोर थंडा काश हुए मु यहाँ काढ़ा बन पी दिए। मु मेडिसिन को टिके अवॉइड करे। सबुठ भल कथा होची मेडिसिन साइड इफेक्ट थाए किंतु घरोई उपचार किसी साइड इफेक्ट न थाए। आउ कहवा गले एटा मो पाई जादू भली काम करे, सेतिपाई मु बेसी विश्वास आर उपरे करे। फ्रेंड्स, एहार स्वाद टिके कड़ा किंतु कथार अच्छी स्वादरे जहाँ कड़ा शरीर पाई ताहा अमृत भली काम करे। यह को गर्भवती महिला भी पी पारिबे। किछि स्त्री लोकंकर छुआ हैला परे थंडा धरी थाए, से थंडारू भी ए काढ़ा मुक्ति दे पारिबो। एथिरे थिबा एंटी बैक्टेरियल एंटी वायरल प्रॉपर्टी छुआ को भी थंडारू बंचै थाए, कारण माँ ठारू छुआ क्षीर पिए। तेणु माँ जहाँ खाइब ताहा छुआ पेट को भी जीव। एथिरे जहाँ सबु सामग्री व्यवहार करा जीवो ताहा आपण मानक किचन रे सहजरे मिली जीवो। प्रथम हेउची घी हाफ चमच, अटा हाफ चमच, तेजपत्र गोटे, गोलमर्च हाफ टी स्पून आउ अदा हाफ इंच। अदा को छोट छोट काटी आपण 1.5 कप पानी रे ग्राइंडिंग करिकी आपण रखी दियंतु। गोटे पैन रे जोंथरे आपण काढ़ा बनैबे ताहा को गैस रे रखंतु। तापरे घी पकेबे। घी हल्का गरम हेले तेजपत्र पकेबे आउ अट्टा पकेबे। तापरे गोलमर्च पकई मात्र किछि सेकेंड पई हल्का भाजी लास्ट अदा पानी को दे दियंतु। तापरे ताको फुटिया पई छाड़ी दियंतु। आमे 1.5 कप पानी देइथिले। जेतेबेले एहा फुटी फुटी गोटे कप होई जिवो तापरे ताको ठंडा करी हल्का उषुम थिबो एहाकू मॉर्निंग रे थरे आउ इवनिंग रे थरे पी पारिबे, किंतु ठंडा कमिबा परे 1 टाइम पी पारिबे। फ्रेंड्स, बिलीव मी आपण को गोटे दिन रे ही फरक नजर आसजिवो। आपण माने एहा को ट्राई करिया परे मते कमेंट करी जणैबे। जदि मोर ए वीडियोटी आपण मानको भल लागिला ताले प्लीज लाइक कर देबे, शेयर कर देबे और सब्सक्राइब करी साइड रे थिबा घंटे चिन्हटी को दबाई देबे, जहाँ फल रे मु जहाँ भी नुआ वीडियो अपलोड करबी आपण पाखे प्रथम पहुँची जिवो। रहिली, नमस्कार।